क्या कर रहे हो चीचा रोड के ऊपर? यहाँ पे क्या हो गया? पहुँच गईस। हेलो ब्यूटीफुल पीपल, मैं हूँ सिद्धार्थ। ये वाला वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी को कहूँगा, दबा के मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और ये वाला वीडियो आई होप आप लोग बहुत एंजॉय करोगे, क्योंकि ये जो वीडियो बेस्ड है यह है एक सीक्रेट वाटरफॉल जो कि हमारे उड़ीसा के केओंझर डिस्ट्रिक्ट में है। सो गाइस, और एक छोटा सा दिक्कत है, क्योंकि मैं शूटिंग के लिए जा रहा था ना उस दिन। ये जो वीडियो शूट हुआ है इसमें मेरा जो माइक मैंने अटैच किया था वो माइक में कुछ तकनीकी प्रॉब्लम था। इसी के कारण मतलब वो वाला वीडियो में ऑडियो पूरा ज़ीरो है। तो बस यही थोड़ा दिक्कत है गाइस। डिसअपॉइंटमेंट तो बहुत हुआ, फिर भी वीडियो आप एंजॉय कीजिए और दबा के शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।
अभी यहाँ से ज़्यादा दूर है नहीं, आगे वाला जो रोड दिख रहा है वहाँ से अंदर एक ठो मतलब गांव टाइप का जाता है, उधर से ही जाना पड़ेगा हम लोग को। और इससे पहले वाला जो वीडियो मैंने शूट किया था, मतलब स्टार्टिंग में मेरा माइक का ग्लिच आ गया था, ठीक है। पता नहीं क्यों, मतलब वीडियो में मतलब पूरा ऑडियो ही पूरा ज़ीरो है, टोटली ऑडियो नहीं है। पता नहीं क्या यार, क्या क्या रहता है ये सब। चलो कोई नहीं, आप लोग तो मैनेज कर ही लोगे, इतना तो पता है मेरे को। इन दोनों का वेट करते करते हम लोग को वहाँ पे लेट हो गया। ये लोग तो कभी मतलब हेलमेट पहनेंगे ही नहीं, ये लोग दोनों। फिर ना यहीं से अंदर जाना पड़ेगा हम लोग को। अरे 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 अरे, बस यहीं से अंदर गाँव टाइप का है जगह, वहीं पे मतलब वो सीक्रेट प्लेस तो हमारा है। तो पाजी यहाँ पे स्लो स्लो जाना ही बेहतर है, क्योंकि मुसीबत कभी बोल के नहीं आती। इसलिए आपके पास अगर प्रॉपर गियर भी नहीं है ना राइडिंग के लिए, तो कम से कम हेलमेट यूज़ करना चाहिए। कम से कम हेलमेट ही ज़रूरी है। बाप रे बाप रे बाप, अरे बाप रे, क्या स्पीड जा रहा था बंदा, ऊपर से हेलमेट भी नहीं है उसके पास। ऐसे रोडों में कैसे चले जाते हैं यार स्पीड। कुछ बंदे, चलो मैंने तो इंडिकेटर भी ऑफ नहीं किया था, नहीं चले।
कहाँ कहाँ से जाना पड़ रहा है। सीक्रेट वाटरफॉल। पहुंच गईस। तो ये रहा जगह। नाइस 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 नाइस। इतना पोल्यूशन है यहाँ पे यार। तो ये रहा, मतलब जगह पहुंच गए हैं। बहुत बढ़िया जगह है ये। कुछ लोग मेरे दोस्त, अरे बाप रे बाप रे, ये रहा। व्हाट अ ब्यूटी, व्हाट अ ब्यूटी, एक नंबर। बहुत मस्त जगह है भाई, बहुत मस्त जगह है। ये रहा वाटरफॉल। देख के पेट तो घट जाएगा। ऊपर जाएंगे क्या? चलो चलो। नाइस। अभी नीचे जा रहे हैं।
इस जगह का नाम है असुर खाल। और यहाँ पे ये देख रहे हैं आप, जो अंदर एक जगह है ना, यहाँ पे एक असुर रहता था, इसीलिए इस जगह का नाम असुर खाल है। यहाँ पे है वाटरफॉल। हम लोग तो पहुँच गए हैं, ऊपर चढ़े थे लेकिन नीचे आ गए अभी। सो अमेजिंग। चलिए आप लोग एक सिनेमैटिक एंजॉय कीजिए। अभी हो गया, असुर खाल घूम लिए, बहुत औसम प्लेस था। अभी जा रहे हैं घर। ओह भाई साहब, बाय बाय। यहाँ से अभी जा रहे हैं घर, अपन घर। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही था। टिल देन बाय बाय एंड डू सब्सक्राइब माय चैनल एंड जितना हो सके वीडियो शेयर कीजिएगा। बाय बाय।